कहने में तो बहुत अच्छा लगता है, बड़े बड़े सपने देखो, लेकिन सपने कभी सच होते भी हैं? कभी नहीं। डर गए हैं? लग रहा है अरे सर तो डिमोरलाइज कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस तोड़ रहे हैं। अब वापस से पूरा महीना पढ़ाई करो, पेपर्स लगाओ, एग्जाम दो, रिजल्ट का वेट करो, रिजेक्ट हो जाओ, फिर अटेम्प्ट दो, फिर रो, फिर लूजर की तरह फील करो, फिर अटेम्प्ट दो। पलट के देखोगे जिंदगी का 6 साल गायब। मेहनत कोई नहीं देखता है। लोग आएंगे, फेलियर का मेडल डालेंगे और बोलेंगे क्या बनेगा बड़ा होकर, कैसे बराबरी कर पाएगा इस दुनिया के साथ। एकदम लूजर जैसा फील हो रहा है मेरे को तो। लूजर्स के साथ कोई नहीं टिकने जाता। अटेम्प्ट्स लिमिटलेस हो सकते हैं,